अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाने वाले हैं आलू मटर कीमा। उसके लिए मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दी हूँ और उसमें मैंने डाल दी हूँ आधा कप ऑयल। अब इसमें मैं डाल दूंगी एक मीडियम साइज की प्याज चॉप की हुई। इसमें मैं डाल दूंगी 2 तेज पत्ता और आधा चम्मच जीरा है, एक दालचीनी है, एक छोटा टुकड़ा जावित्री का है, 4-5 लौंग है, 2 छोटी इलायची है, एक बड़ी इलायची है, एक छोटा टुकड़ा बादियान का है। ये सब इसमें हम डाल देंगे। इसको मिक्स करेंगे। अभी हम प्याज को थोड़ा पकने देंगे, पिंक हो जाएगी तो इसमें हम डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, उसको थोड़ा भूनेंगे। अदरक लहसुन की स्मेल ख़त्म हो जाए जब तक। अब इसमें डाल देंगे कीमा। चिकन का कीमा है ये मेरे पास। इसको हम डाल देंगे और इसको वाइट होने तक भूनेंगे। देखिए, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको भून लेंगे। इसका कलर चेंज हो जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे 2 मीडियम साइज़ के आलू थे, उसको मैं कटिंग करके रख ली हूँ, वो हम इसमें डालेंगे। देखिए, कीमे का कलर चेंज हो गया है। आलू पकने में टाइम लेते हैं, इसके लिए हम इसको कीमे के साथ ही डालेंगे। अभी हम इसमें कुछ पाउडर मसाले डालेंगे। ये है मेरे पास 2 चम्मच धनिया का पाउडर है, 1 चम्मच जीरा पाउडर है, 1 चम्मच गरम मसाला पाउडर है, आधा चम्मच नमक है। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। पाव चम्मच काली मिर्च है, आधा चम्मच मिर्ची है, 1 चम्मच कश्मीरी मिर्ची है और पाव चम्मच हल्दी है। ये सारे मसाला हम इसमें डाल देंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये 2 से 3 मीडियम साइज के टमाटर थे, उसको मैंने चॉप कर ली हूँ, इसमें डाल देंगे। इसको भी डाल के भूनेंगे। इसमें डालेंगे 1 कटोरी मटर है मेरे पास, ये डाल देंगे। 1/4 किलो मटर है ये। आपके पास फ्रोज़न है तो आप वो भी डाल सकते हैं। मेरे पास फ्रेश है तो मैंने फ्रेश डाली हूँ। आजकल सीज़न भी है फ्रेश का, तो आप फ्रेश मटर से ही बनाएं। इसको डाल के मिक्स करेंगे। ये 3 से 4 चम्मच मेरे पास दही है, वो डालेंगे इसमें। दही डालने का थोड़ा मिक्स करेंगे। आधा कप इसमें पानी डालेंगे। इसको पकने देंगे 10 मिनट तक।
अभी हम इस पे ढक्कन लगा देंगे। 5 मिनट तेज आंच पे पकाएंगे, 5 मिनट स्लो आंच पे पकाएंगे। उसके बाद फिर आपको दिखाते हैं। ये देखिए 10 मिनट हो चुके हैं। आलू भी हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं। ये देखिए थोड़े से, इसको हम थोड़ा सा भूनेंगे मसाले को। इसमें हम डालेंगे हरी मिर्ची कटी हुई। 3 मिर्ची थी, मैंने इसको हाफ करके डाल दी हूँ। थोड़ा सा हरी धनिया डालेंगे। इसको चलाएंगे। हाफ कप जितना पानी डालेंगे इसमें। इसको 5 मिनट दम पे छोड़ देंगे स्लो आंच पे, ताकि जो आलू में थोड़ी बहुत हमारे कसर होगी वो सही हो जाएगी। तो देखिए 5 मिनट पकते हुए हो चुका है, आलू भी हमारे गल चुके हैं। अभी यहाँ पे अपना नमक चेक कर सकते हैं, अगर कम हो तो आप इसमें डाल दें। और ये है मेरे पास जावित्री, जायफल, बादियान और दालचीनी और छोटी इलायची का पाउडर। इसको मैं इसमें डालूंगी लास्ट में। इससे मसाले में बहुत अच्छी खुशबू आती है। इसके डालने के बाद इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे और इसका चूल्हा कर देंगे ऑफ। इसको कर देंगे कवर, ताकि जो मसाला हमने डाला है इसमें खुशबू अच्छे से कीमे में आ जाए। अब इसको डिश आउट करके दिखाते हैं।